नमस्कार, मैं नीलम पाटिल। मैं मुंबई से हूँ। मुझे सर्दी और कफ़ और कोल्ड का बहुत सालों से प्रॉब्लम था, लेकिन जब से मैंने वीजीपी का कफ़ एंड कोल्ड का मेडिसिन ले लिया है, ये एक ही बॉटल में मुझे इतना अच्छा असर आ गया है कि मुझे काफ़ी राहत मिला है और मेरा सर्दी और कफ़ जो है वो एकदम जड़ से निकल गया है। थैंक यू।